So, hello guys, welcome back to another gameplay video। मैं आ चुका हूँ एक और धमाकेदार वीडियो से, जिसमें मैं आज बनाऊँ कुत्ता। यस ओए कोई नहीं कुछ कमेंट सेक्शन में बोलेगा। वैसे आप लोग जानते होंगे मेन कुत्ता कौन है। मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर में एक बंदा जानता है कौन है कुत्ता। वो तब भी वो हम लोगों को गुस्सा आता है, वो नहीं है पर वो है। तो भाई अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो तो जाओ कमेंट सेक्शन में जल्दी से लिखो कौन है डिस्कॉर्ड सर्वर सबसे तगड़ा कुत्ता। जाओ जल्दी लिखो। जब तक इसे किराने रखते हैं अपने डॉग को ग्रो करते हैं। ग्रो करते भाई कुत्ते ऐसे बड़े होते हैं क्या? मुझे नहीं पता भाई। ऐसे करेंगे कुत्ते तो भाई कितने कुत्ते भाई। देखो हम लड़की बने या लड़का बने, क्या बने हम लोग? मैं बनूंगा मैं मेल हूँ ना। तो ये रहा है अपना कुत्ता। प्ले करते हैं गेम को। ठीक है सर, यहाँ पर मुझे बैठा दिया। देख उस बच्ची को देख उस बच्ची को देख कैसे कर रही है बे। वो खाएगी क्या? देखो कितना क्यूट लग रहा है। देखो देखो देखो, मैं इस बच्चे के पास जाऊंगा। तुम लोगों को कर्सियर दिख नहीं रहा होगा ना, अबे हिडन करके रखा। चलो अब अगली वीडियो में तुम्हें कर्सियर दिखने लगेगा। तो क्या कहते हैं, कहाँ जाओ? रोने लगे बच्चा। इसका नाम क्या रखे हम लोग? अपना नाम दे? नहीं। अब पाएगा ना मजा। ये नाम बताना किसके ऊपर सूट करता है। zenix। जल्दी जाना, इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं इसी का नाम कर रहा था। अब तुम जिसको भाई समझ गए वो कौन है। इसे ओके करते हैं, डन करते हैं। हाँ zenix भौंक रहा है और मैं इसको zenix बुलाऊंगा। मैं इसको zenix बुलाऊंगा भाई। इस हड्डी का होगा क्या वैसे? ये करते हैं। ये कुत्ता जा रहा अपने मालिक के पास। पियोन फादर पूप ऑन शूज। जब भाई मैं अच्छा कुत्ता बनूंगा। देखो अपने अच्छे कुत्ते होते हैं। अभी देखना मैं आगे जाके मुझे तो कितना गंदा। अबे वो फोटो ले लूँ क्या? कितने गंदे लोग हैं। मैं फोटो ले लूँ तो ले ही लेता हूँ। अबे चला गया। नो थैंक्स मुझको इतने सारे नहीं चाहिए भाई। वैसे भी बस इतने सारे हैं। इसका क्या होगा? हाँ, हाउ वुड यू डिस्क्राइब योर बॉडी? मतलब चाहिए या फिर एथिक? हम मुझको सबसे ज्यादा क्यूट को ये एथलेटिक वाला लग रहा है। सबसे क्यूट ये वाला, मैं ये वाला लूंगा। इट फ्राइडे नाइट, व्हाट आर यू प्लान्स? स्नूजिंग पार्टी टाइम। व्हाट टाइप ऑफ लाइक एक्सरसाइज डू यू? योगा स्प्रिट्स। योगा से ही होगा। योगा से होगा। बस वो से कुछ तो मिलता होगा, पता नहीं। ये क्या है? अपना घर अपग्रेड कर सकते हैं बहुत से। तो भाई रुको मैं कर रहा हूँ। ये प्ले ग्राउंड है तो ये लास्ट वाला सब है। अब ये और बचे और भी था मेरे पास।
अब 500 चीज इसे भी ऐड कर लेते हैं। और हमें तो पैसे से कम हो गए, तो बैग चलते हैं। तो भाई बस ये सब सो रहे हैं। ओए चोर चोर चोर, अब बताओ चोर आ रहा, चोर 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 आ रहा, चोर। अबे अबे कूद के साल कूद गया। अबे अभी कुत्ता देखा, कुछ कर साले, कुछ कर। वो साले चोर है। बस साले की मार साले को, ब्रेक कॉल करेगा, मार को तो उन्हें। अब चड्डी उतार, चड्डी उतार ली बच्चे की, चड्डी उतार ली। मैं चड्डी उतार ली थी इसकी। खोल लेते हैं। ये आओ यार, मुझे 1000 हो जाए तो भाई सबसे अच्छा ये वाला लगेगा। पैसे नहीं है। मेरा कुत्ता लो ये। Meet your new brother. अब यार क्या करो, प्ले के थे तो उनको रोक करो। मतलब कि आप लोगों ने वो पार देखा होगा जिसपे हेवन लिखा था, हेल लिखा था, और इसको हेवन में जाता तो मुझे अच्छे काम तो करने ही पड़ेंगे ना। वो तो ले ली। इसे क्या करेंगे तो मालिक उनको क्या करेंगे ना। सही है। कितना भोगता है ये लोग कौन है। डू यू वॉन्ट टू चेंज योर ब्रांड? बट नहीं चाहिए मुझे। अरे ब्रांड, अरे नहीं मुझे ब्रांड नहीं चाहिए। चलिए तो हम तो कुत्ता एक्सचेंज कर रहे थे। ये पता नहीं कितने साल से बस कुत्ता है, कुत्ता एक्सचेंज करेंगे। भाई ये लड़का 7 इयर्स का हो चुका है। हम लोग आपको ये दिखाना चाहते थे। देखो एक तरफ है, एक तरफ हेवन। तो मेरा हेवन की पार्ट थोड़ा बढ़ चुका, तो मुझे हेवन ये क्या है। अरे इस कुत्ते को प्यार करना है, इसको गुस्सा आ रहा है बहुत। तुम गेट कंट्रोल। अबे यार क्या करें। डिस्ट्रॉय होम, ऐड देख ले, पर ऐड अनेबल नहीं है। क्या करूँ, अक्का बक्का में वो करता हूँ। अक्कर बक्कर पम्मे वो 80-90 पूरे 100 निकल कर भागा, चोर को भागा, चोर को पकड़ लो, उसी सीधे कर लो, चोर मारे माफी, इसको दे दो तो ऑफी। अटैक कर सारे के ऊपर। ओ जॉन सीना कर दिया। मेरा जॉन सीना बन गया, जॉन सीना। देखिए वन को What is dog most developed sense? Smell, vision, hearing. Smell ज्यादा करते हैं। How many teeth adult dogs normally have? How old was the oldest reported when he died? अच्छा अगले भी सर्च करता हूँ भाई। ये टेल मॉम।
वापस मुझे क्वेश्चन पूछने वाला। भाई ये लाउड बोलना चाहिए। बुफ बुफ। मेरा नाम लाउड है तो मतलब हाउ वुड योर फ्रेंड डिस्क्राइब यू। अब यार लाउड होना चाहिए था बे। व्हाट डू यू लाइक टू डू फॉर फन? हाइक। व्हाट आर यू पेट पीव्स टू अ फोनर्स? कुछ हो तो रहा नहीं आंसर देने से। तो ये क्या है? अरे हाँ, मैं चुनूंगा जेंटलमैन। तो जेंटलमैन जेंटलमैन। संबात लेगा हो। संबात ले गए आराम से। भाई ये भी सुबह कंप्लीट हो गया है। गिफ्ट क्या है? डायमंड नहीं है। चलो चलते हैं आगे। सब ठीक है ना? ये क्या वापस कुछ आ गया? मैं अपडेट कर नहीं सकता हूँ, उसे अपडेट कर सकता हूँ इसके हाउस को। वो खत्म हो गया। प्ले करते हैं वापस। ये क्या है? तो सुई लड़नी पिछवाड़े। अब हौसला है कितना खड़िया है बे। मैं एस्केप करी यहाँ से पर मुझको नहीं पिछवाड़ा। मैं को तो नहीं पर कैसे मैं यहाँ से एस्केप कर। वो नहीं डॉक्टर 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 देख लेंगे। अब तो क्या पागल बंदी भाग। हाँ बे मेरे बाप भाग सर। मैं कैसे करके भागा। वापस आ गए ये लोग। अब उनको 2-3 तक दाली भेज कर। क्या है बे ऐसा मुझे करनी चाहिए कुछ भी। हट पक। 1 साल से पाल लो उस कुत्ते को। कितने सालों के? 2 साल। 2 साल से पालो। अपनी औकात है तो निकल। कॉपीराइट में आ जाएगा लिए। मैं रात के बता कितने बज रहे हैं? रात के 5:10 हो रहा है। भाई मैं किसी चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूँ। इतनी तेज चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूँ। अगर पापा मम्मी जग गए ना, बगल में मेरी दीदी भी लेटी है। तो वो दीदी अगर उन्होंने मुझे गाली देना शुरू किया ना तो मम्मी तो आके डांटेगी। तो थोड़ा धीमे धीमे बोल लिया जाए, नहीं तो बोर्ड लग जाएगा। भाई कुत्ता दोनों ही गंदे काम वाले। बस इनमें ये बीच वाला ऑप्शन अब मुझे ऐड का है। डाटा बंद करते हैं। बन देंगे यार। मजा आ गया। अब मैंने इस हिसाब से वैसे कुत्ते ज्यादा साल जीते नहीं है। कुत्ता क्या करता है? कुत्ते ने फ्रिज खोल ली। गेट ड्रिंक गेट मिल्क। अब मिल्क भी तू।
हाँ ऐसे आओ तो ऐसे गंदे काम कर रहे हो, शर्म नाम की कोई चीज नहीं है बारिश लोगों को। तो कोई तो कुत्ते को ये क्या है? तो वापस आके मुझे कौन नहीं देगा? सब कुछ मिलता तो है नहीं। अपना का ये ठीक है। मैं बर्थडे बनना। What do you want? Spa water. भाई अपन लेने चलेंगे स्पा। मतलब पूरा है इसको पूरी फोटो खींचनी पड़ेगी। ठीक है। अबे हट, डायमंड को मिल नहीं रहे हैं। तीन साल हो चुके मैं कुछ क्या क्या रखेंगे? रखते यहाँ रखेंगे, यहाँ रखेंगे। इसमें कुत्तों की खेलने की चीजें है ना। अबे 1 2 3 4 तो 4 लोगों की और भी बदला नहीं है। क्या है? क्लिक ऑन द फ्रेंच और बुलडॉग। कुछ मिल भी नहीं रहा है मेरी बात। तो देखते 20 साल में क्या है। तो करके मुँह क्यों इतना बड़ा हड्डिया, हड्डी का क्या? हड्डी नहीं है, हड्डा हड्डा। वापस आ गए। एक पर गाली चीती, अब दूसरी गाली भी सुनेगा क्या? मुझे मन कर रहा ले लूं पर ऐड देखना पड़ेगा। ठीक है। ओ भाई ये भी ले सकते पर बहुत बहुत ज्यादा चाहिए। 3000 चाहिए, 5000 चाहिए। डायमंड हो तो ले सकते। पैसे के हट Bye bye honey. देखो क्या है। Go outside but close the door. What तक करे close the door. ठीक है। दोनों के लिए पर नीचे भी को अब क्या मेरे क्या बुखा इसको क्या है? तो पहले के ये तब के प्ले ये 6 मंथ हो गए। अपने पिक्चर भी खींची थी।
अभी भी बहुत बच्चा, तो ये 15 साल जिएगा, मतलब पूरा, मतलब इसको पूरा 15 साल जीना है। अब मैंने कहा था खींच ली है इसकी। अरे हटा अबे। Turn left. Jump. कर लिया। Sleep. ऐसा तो पहली बार किए थे। तो बस आज के लिए बस इतना ही, क्योंकि मैं भाई बहुत ज्यादा थक चुका हूँ। अब भाई मुझे इतनी नींद आ रही है ना, देख भाई टाइम कितना हो रहा है भाई, अब मुझे बहुत ज्यादा नींद आ रही है। अब बस इतना ही है, अब मिलते हैं बस अगली वीडियो में। टिल देन आज के लिए बाय बाय।